إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام وسأله أن يتوب علي توبة عبد ذليل خاضع فقير بائس مسكين مستكين مستجير لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صلوات سامعین اور عزاداران جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، آپ کے پاس سامنے یہ تیسری مجلس خطاب کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں، جس کا سبجیکٹ یا جو جس کا عنوان ہے عظمت جناب فاطمہ زہرا۔ میں نے پہلے ہی دن کہا تھا اپنے بچوں کے لیے کہ عظمت کے معنی اس کی گریٹنیس ہوتی ہے، تو جس فیلڈ میں ہوتی ہے اس کی گریٹنیس اسی فیلڈ سے طے کی جاتی ہے۔ تو جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی کیا عظمت ہے، کیا بزرگی ہے، ان کا کیا شرف ہے، یہ ان مجالس کا عنوان ہے۔ اور میں کیا کوئی بھی اگر جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی عظمت کو بیان کرنا چاہے تو بیان کرنے سے قاصر ہے۔ کون ہے جو ان کی عظمت کو بیان کر سکے؟ ان کی عظمت کو یا اللہ بیان کرے، یا رسول بیان کرے، یا مولا علی بیان کرے، تو معلوم ہو کہ عظمت جناب فاطمہ زہرا کیا ہے۔ ہم لوگوں کے حالات تو ویسے ہی ہیں جیسے وہ کہا جاتا ہے کہ آدمی سمندر کے کنارے کھڑا ہو اور سوئی اس کے اندر ڈالے اور نکال لے تو ناکے میں اس کے جس پہ تاگا ڈالا جاتا ہے اس ناکے میں تھوڑا سا پانی آ جائے گا، بس اتنا ہی ہے کہ سمندر کے مقابلے میں سوئی کے ناکے میں جو پانی آ جاتا ہے مقرر اس سے زیادہ دور تک نہیں جا سکتا۔ اس آیہ کریمہ میں جو کہا جا رہا ہے کہ لوگوں نے، یعنی ریفرنس ٹو کانٹیکسٹ یہ ہے کہ جب لوگوں نے رسول اللہ سے یہ آ کے کہا، خیال آیا ہوگا، چلیے میں کہتا ہوں اچھے جذبے سے کہا، کہ انہوں نے اتنی خدمت کی ہے، اتنی زحمتیں اٹھائیں، تو ان سے پیغمبر سے چاہا گیا کہ آپ کچھ اس کی مزدوری لے لیجئے، اس کا کمپنسیشن لے لیجئے، کچھ بدلہ ہو جائے کہ آپ نے اتنی محنت کی ہے، بتائیے کیا دے دیں۔ اب آنے والوں کے دماغ میں جو بات تھی وہ یہی تھی کہ کچھ دینار بتائیں گے، درہم بتائیں گے، کوئی کھیت زمین، جو دنیا کی چیزیں ہوتی ہیں۔ اچھا، میں ہوں یا آپ ہیں، کسی آدمی کو کچھ دینے کی بات کریں تو جو ہماری طاقت ہو تو وہی تو کریں گے۔ اگر مان لیں کہ میرے اکاؤنٹ میں 1,00,000 روپیہ نہیں ہے اور میں کہوں کہ آپ جو کہیے میں دے دوں، آپ نے کہا 2,00,000 روپے دے دو، تو ہم بیکار ہو گئے۔ یا بعض چیزیں ایسی ہیں تو جو ہماری، ایک آدمی بیمار ہے وہ کہتا ہے مجھے صحت دے دو، میری کڈنیز خراب ہو گئی، آپ میری کڈنیز ٹھیک کر دیجیے، تو میری طاقت نہیں ہے کہ یہ میں کر دوں۔ ایسے ہی کوئی آدمی اگر مطالبہ کرے صاحب ہمیں جنت دے دیجئے آپ، تو جو ہماری خود ہی خطرے میں پڑی دوسرے کو کیا دے دیں گے۔ تو دینے والوں کے دماغ میں یہ تصور رہا ہوگا کہ ہمارے پاس جو مال دنیا ہے یہ ہم دے دیں اور اجر رسالت ہو جائے۔ کل کی مجلس میں بھی میں نے آپ کے سامنے یہ بات گزارش کی تھی، وہ پھر سے دہرا دوں کہ
अगर उनका काम खालिस इसी दुनिया के लिए होता, इस मटेरियल वर्ल्ड के लिए होता, तो फिर तो मजदूरी दी जा सकती थी। हम डॉक्टर को दिखाते हैं, उसकी फीस दे देते हैं, क्योंकि हमारी सेहत जिसकी वो जो इलाज कर रहा है इसी दुनिया की है, इससे ज़्यादा नहीं है। ऑपरेशन की फीस मैं दे दूंगा, इंजेक्शन लगाएगा उसकी फीस डॉक्टर को दे सकता हूँ, मेरे घर पर आया मैं डॉक्टर को उसकी फीस दे सकता हूँ, मगर अल्लाह के रसूल की जो खिदमत है और उनके अहले बैत की जो खिदमत है वो इस दुनिया तक महदूद या सीमित नहीं है कि यहाँ तक आप कहिए। ये खिदमत कहाँ है? ये वहाँ तक जा रही है, आखिरत तक जा रही है। जब कल बात आई थी, आज इत्तेफाक से नमाज जो हजरात सभी मौजूद थे आप लोगों में से, इमाम जुमा क़िबला काबा ने ये बात फरमाई थी जनाब सलमान की हदीस में, बिहारुल अनवार में ये हदीस मौजूद है कि जनाब फातिमा की अज़मत को बयान किया था रसूलुल्लाह ने कि इनकी मोहब्बत, अब ज़ात कितनी बड़ी है वो तो अभी बात ही नहीं, उसकी मोहब्बत कितनी बड़ी है, क्या उनकी मोहब्बत कहाँ कहाँ काम आती है। तो उसने मोहब्बत के काम आने को दुनिया में तो कहीं रखा ही नहीं था। जिस वक्त आदमी मर रहा हो, मरते वक्त जो बेचैनी और कर्ब होता है उस वक्त, कब्र में आए तो उस वक्त, जब सिरात पर जाए तो उस वक्त, मैदान महशर में नामे अमल उसको दे दिया जाए मोहब्बत जहरा उस वक्त, जिस वक्त जन्नत में दाखिला होने लगे उस वक्त, तो इस ये मोहब्बत इतनी जगहों पर, 100 जगहों पर इरशाद फरमाया काम आती है, आलम बरज़ख हो, यहाँ हो, वहाँ हो, हर जगह। मैं आपसे ये कहता हूँ कि जिसकी मोहब्बत इतनी अहम हो, इसका मतलब है कि उसका काम यहाँ तक लिमिटेड नहीं है, यहाँ से बहुत दूर जा रहा है। तो अगर आप कुछ देना चाहते हैं, अजर देना चाहते हैं, तो फिर अजर को यहीं तक महदूद नहीं होना चाहिए कि आपने पैसा दे दिया और छुट्टी मिल गई, बल्कि जैसी खिदमत वैसा अजर, वैसा कंपनसेशन। अगर वहाँ तक खिदमत है तो फिर कंपनसेशन भी वैसे ही होना चाहिए। इसीलिए अल्लाह के रसूल के ज़रिए से अल्लाह ने ये ऐलान करवा दिया कि ये अजर तुमको जो देना है ये दुनिया के माल और दुनिया की खिदमत नहीं है, बल्कि ये अजर तुम्हें वो देना है कि इनकी मोहब्बत तुम्हारे दिलों में असर कर जाए, इनकी मवद्दत, इनकी पैरवी, इनकी ओबीडियंस, इनके रास्ते पर चलना, ये सब तुम्हारा ऑब्जेक्टिव बन जाए। अगर ऐसा करोगे तो तुमने अजर को अदा कर दिया। एक सलावत भेज दे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। इसीलिए अर्ज करता चलूं कि जो बात आपके सामने आई वो एक बार नहीं, दो बार नहीं, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इतनी बार तारुफ कराया, इतनी बार तारुफ कराया, और हम लोग क्या मोहब्बत करेंगे। उम्मुल मोमिनीन, जिनकी उनसे बहुत सी रवायतें भी हैं, बार बार उन्हीं से आती हैं, मैं जब आप सोचिए। अच्छा, बात वो है कि अगर जो आदमी बहुत करीबी हो वो कहे तो हम कहें जज्बाती तौर पर उसने कह दिया होगा। वो कहती हैं कि रसूलुल्लाह सबसे ज़्यादा फ़ातिमा जहरा से मोहब्बत करते थे, जब पैगंबर सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते थे। अब इसमें उन्होंने कोई एक्सेप्शन नहीं रखा है, सबसे ज़्यादा इमाम हसन, इमाम हुसैन, हज़रत अली सबको रख लीजिए आप, मगर सबसे ज़्यादा किसे चाहते थे? जनाब फ़ातिमा जहरा को चाहते थे। जनाब फ़ातिमा जहरा के लिए कहा कि ये यानी बेटी नहीं है, ये अपने बाप की माँ है। बताइए, ऐसी तो दुनिया में कोई बेटी आज तक हुई नहीं है जो अपने बाप की माँ हो जाए, लेकिन खिदमत की बुनियाद पर है, बिला वजह नहीं है कोई आदमी यह समझे। बचपन में जनाब फातिमा की अजमत के सिलसिले में बयान करता चलूं, बिल्कुल अभी विलादत भी नहीं हुई, जनाब खदीजा के बतन में है, ये नूर फातिमा जहरा बतन जनाब खदीजा में है, है? अब वो बड़ी मुश्किल मंजिल है कि उसको हम लोग क्या समझेंगे और क्या समझाएंगे और क्या होता है और कैसे होता है, मगर अब इतना ही कि जब हैं तो जनाब खदीजा को वो मलीकतुल अरब कहलाती थी, क्वीन ऑफ अरब, इतना माल था उनके पास, इतनी दौलत थी, इतना सोना था, क्वीन ऑफ अरब थी, मलीकतुल अरब कहलाती थी।
لیکن جب رسول اللہ, اچھا رسول اللہ کی حیثیت اچھی نہیں تھی مالی رخ سے, یتیم تھے, جناب خدیجہ نے ان کو اپنے مینیجر کی طور پر اپنا مال لے کر کے سیریا بھیجا تھا, ان کی ایمانداری, ان کے کمال, ان تمام چیزوں سے متاثر ہوئیں دیانتداری سے. اس کے بعد انہوں نے, یہ ان کی عظمت تھی کہ انہوں نے خود رسول اللہ سے عقد کرنے کے لیے, نکاح کرنے کے لیے پروپوزل دیا جناب خدیجہ نے, شادی ہو گئی. اب ان کے بنے جانے کتنے ان کے غلام و کنیز و کتنا مال و یہ تمام چیزیں تھیں, تو ان کے اسٹیٹس کی عورتوں نے اور بڑے بڑے خاندان والوں نے اس بات سے ناراض ہو کے ان سے رشتہ توڑ دیا, رشتہ ہی نہیں رکھا. ہے نا, بہت سے لوگوں کا یہ ہوتا ہے نا کہ اگر وہ غریب آدمی سے رشتہ ہی نہیں رکھنا چاہتے, اہل بیت سے عشق کرتے غریبوں سے رشتہ نہیں رکھتے, ایک عجیب بات ہے. جبکہ اہل بیت کے یہاں غریب اکٹھا کیے جاتے ہیں, یہ بلال ہیں, یہ فضا ہیں, یہ قمبر ہیں, ان کے یہاں مال سے کسی آدمی کا فیصلہ نہیں, کردار سے اور تقویٰ سے ہوتا ہے جس کے بارے میں جو فیصلہ ہو. تو عرض یہ کرنا ہے کہ سب ساتھ چھوڑ کے چلے گئے. تو اب کمال یہ تھا کہ جناب فاطمہ زہرا کے لیے بحار الانوار میں ہی روایت شاید آئی ہے کہ ارشاد ہوا کہ رسول اللہ آتے تھے تو جیسے کوئی جناب خدیجہ سے باتیں کر رہا ہو. جناب خدیجہ کو اس زمانے میں کوئی ساتھی نہیں, تنہائی ہے, تو جناب خدیجہ جو جناب فاطمہ زہرا کی مادر گرامی تھیں, مدر تھیں, اور ان سے جناب فاطمہ باتیں کرتی تھیں. جو اس درجے کی خاتون ہو, اس درجے کا نور ہو, اس درجے کوئی بہت بات کر سکتا ہے, نہیں باتیں کرتی تھی جناب خدیجہ سے باتیں کرتی تھیں. اب کمال ان کا یہ تھا, وہ بھی ام المومنین سے روایت ہے, اندھیرے میں فاطمہ زہرا اگر بیٹھی ہو تو ہم لوگ, رات کا وقت ہے, اندھیرا ہے, سوئی ڈھونڈ سکتے تھے. اتنا نور آپ کے جسم سے اندھیرے میں ساتے ہوتا تھا کہ سوئی تلاش کی جاتی تو مل جاتی. یہ کمال تھا, یہ معجزہ تھا. اچھا, معجزے کی شادی یہی ہوتی ہے, اگر روشنی میں ہو تو کہیں شاید آئینے پر روشنی پڑ گئی ہے, واپس جا رہی ہے سورج کی روشنی. لیکن یہ تو آپ نے ان کی جو جتنی پوری زندگی ہے جناب خدیجہ کے ساتھ ایسی, حضرت خدیجہ کا سارا مال میں نے ذکر کیا تھا آپ سے, رسول اللہ نے قربان کر دیا دین پر. ان کو غربت, جس کی پریشانی دیکھی آپ نے دینا شروع کیا. آپ یہ بتائیے, کبھی جناب فاطمہ زہرا نے کہا ہو کچھ, کبھی ایک لفظ یہ نہیں کہا کہ میری ماں کے پاس تو اتنا مال تھا, پراپرٹی اتنی تھی, وہ ایسا تھا, ویسا تھا, کبھی نہیں کہا. اس کا مطلب ہے ان کی شان یہ تھی کہ ان کی نگاہ میں مال دنیا کچھ نہیں تھا. رسول اللہ کی مدد کرنے کا جو معیار تھا وہ یہ کہ مشہور یہ ہے کہ ابو جہل جو تھا وہ بہت ستاتا تھا مکے کی زندگی میں رسول اللہ کو. آپ خانہ کعبہ کے قریب نماز پڑھ رہے تھے, تنہا تھے, کوئی نہیں تھا, تو وہ اس نے حرکت یہ کی کہ جب آپ سجدے میں گئے تو اونٹ جو ہے وہ ذبح کیا گیا ہوگا, کہیں کاٹا گیا تھا, اس کی اوجھڑی جو پیٹ کی سب نکلتی ہے, وہ اونٹ کی اوجھڑی, اس کا وزن آپ خود سوچئے, کوئی بکرا نہیں ہے, وہ پوری گردن میں ڈال دی کہ آپ کو گردن اٹھانا مشکل ہو رہا ہے, آپ نماز توڑ دیں, نماز پڑھ رہے ہیں. کوئی آدمی ابو جہل کے ڈر کی وجہ سے آگے نہیں بڑھ رہا. جناب فاطمہ کا سن کیا ہوگا, 5 سال 6 سال, ایک 5-6 سال کی لڑکی آئیں اور آنے کے بعد ابو جہل کی ساری طاقت آپ کے سامنے رہ گئی, آپ نے وہ اوجھڑی اٹھائی. 5-6 سال کی لڑکی پوری اونٹ کی اوجھڑی اٹھا لے. مگر میں کہتا ہوں مجھے تعجب نہیں ہوتا, جس کا شوہر 2 انگلیوں سے خیبر کو اکھاؤ سکتا ہے اس کی بیوی کی شان بھی ایسی ہونی چاہیے 5-6 سال کی عمر میں, جس کی شوہر کی ذات یہ ہو کہ گہوارے میں اژدہے کے 2 ٹکڑے کر دے تو پھر بیوی بھی ایسی شان کی ہو جیسی جناب فاطمہ زہرا تھی. تو آپ کی مدد اور کمک, جس کو ہم تلق کہیں, ہر جگہ اللہ کے رسول کے لیے موجود تھی. اب ہمارے بچے بیٹھے ہیں اس لیے برسبیل تذکرہ, کیونکہ یہی ہمارا مدرسہ ہوتا ہے, یہی انسٹیٹیوشن ہے. ایک عجیب مجلس کو میں جب کبھی ریئلائز کرتا ہوں, کیونکہ میرا تو ٹیچنگ سے تعلق رہا ہے, بڑی مشکل ہوتی ہے. ہمارے ہاں
मैं अपनी बात आपसे कह दूँ, मैं लॉ पढ़ाता हूँ, अब भी पढ़ाता हूँ, यानी अब मैं रिटायर्ड तो हो गया हूँ लेकिन पढ़ाता हूँ। तो हमारे यहाँ जब ग्रेजुएशन लेवल पर हम लोग पढ़ाते हैं, यानी जो LLB कहलाता है, तो वहाँ हमारा अंदाज़ कुछ और होता है, और जब मास्टर्स वालों को पढ़ाते हैं तो फिर अंदाज़ बदल जाता है कि भाई ये सब जानते हैं, दूसरी बात। और फिर अगर हमारा रिसर्च स्कॉलर होता है जिस जो PhD कर रहा है हमारे अंडर में, तो उससे गुफ्तगू तीसरे तरीके से होती है ना। ये हमारा वाहिद इंस्टीट्यूशन है कि इसमें प्राइमरी से ले कर PhD तक वाले बैठे हुए हैं। प्राइमरी वाला भी बैठा हुआ है, बच्चे भी बैठे हैं, बहुत क्वालिफाइड भी बैठे हुए हैं बहुत। तो गुफ्तगू ऐसी होती है, यही कमाल होता है जिक्र मोहम्मद व आले मोहम्मद का, कि सब लोग अपनी अक्ल और अपनी नॉलेज के एतबार से इससे फ़ायदा हासिल कर लें, यही शान है इस जिक्र की। तो अर्ज करना है कि ये एक ज़माना है मक्के की ज़िंदगी में, रसूलुल्लाह जब 40 साल के हुए तो आपको एलान रिसालत का हुक्म हुआ, 50 या 51 साल के जब हुए तो आपने माइग्रेट किया, अल्लाह के हुक्म से हिजरत की, मक्के से मदीने आए, और जब आपकी उम्र यानी 63 साल की हुई तो दुनिया से रुख्सत हुए, यानी सन 11 हिजरी में, तो 52-53 साल की उम्र में आप यहाँ आए होंगे। और आखिरी ज़माना पैगंबर का जहाँ जिसमें हज़रत अबू तालिब मौजूद थे, जनाब खदीजा हयात थी, बायकॉट किया गया, यानी मक्के वालों ने दबाव बनाने के लिए बायकॉट किया कि ना इनको कोई चीज़ बेचेंगे, ना इनसे कोई चीज़ खरीदेंगे, ना इनको बुलाएंगे, ना इनसे रिश्ता कायम करेंगे, और हमा वक्त ख़तरा रहता था कि कब। अब बताइए, तो जनाब अबू तालिब ने रसूलुल्लाह की हिफाजत के लिए, हिफाजत पैगंबर के लिए, हज़रत अबू तालिब ने एक घाटी थी शेप शीन एंड बे, शेप कहते हैं घाटी को, यानी गुफा ऐसी समझ लीजिए, कोई पहाड़ी वाड़ी होगी, ज़ियारत जो तफसील से करने जाते होंगे देखा भी होगा, तो शेब अबू तालिब यानी अंदर है, महफूज हो जाए, कोई अंदर घुस नहीं पाएगा, बाहर से हिफाजत की जाएगी। शेब अबू तालिब ने बनी हाशिम सब के सब रहे, कितने दिन, 10 दिन, 5 दिन में, 2.5 साल से 3.5 साल शेब अबी तालिब में, जहाँ कभी बड़ी मुश्किल से उन्हें खाना मिल जाता है कि गेहूँ बेचने वाला गेहूँ बेच दे, वो खुदा ना खास्ता मांग नहीं रहे, ख़रीदना चाहते हैं, मगर अगर कोई बेचने के लिए तैयार नहीं है, हमारे बच्चे जाने, इन लोग बहुत, अब मैं कहता हूँ हम इसके कायल कभी नहीं रहे कि हम असहाब पैगम्बर का ख्याल नहीं करते, नहीं नहीं, मगर किसी सहाबी को शेब अबी तालिब पर दिखाइए, जितनी मुसीबत झेली है वो सब अहले बैत ने झेली है, हज़रत अबू तालिब, जनाब खदीजा, जनाब फातिमा, हज़रत अली, हज़रत अली के भाई, और जो आदमी अबू लहब था वो भी चला आया था पहले कि भाई जब सबका बायकॉट हुआ है तो हम भी, तो अबू लहब की बीवी जो थी जिसको कुरान में हम्मलतल हतब कहा है, वो अबू सुफियान की बहन थी भाई, तो अब यजीद के दादा की बहन, वो अबू लहब की बीवी थी, तो अगर वो जाएगा तो इसको भी जाना पड़ेगा, तो उन लोगों ने अबू लहब को एग्जम्प्ट करवा दिया था बायकॉट से, अबू लहब नहीं आया। खैर, ये बायकॉट रहा, इतनी तकलीफ, सिर्फ तकलीफ का जिक्र करना है, अमीरुल मोमिनीन ने नहजुल बलागा में इरशाद फरमाया, आप पढ़ लीजिए, कि वहाँ घास और पत्ते खाते खाते हमारे
नूर पैगंबर चला जाए और उसकी जगह अंधेरा हो तो लोगों को फौरन मालूम हो जाएगा कि रसूलुल्लाह नहीं है। कोई ऐसा लेटे कि जिसके लिए खुद फरमाया हो अना वाली मिन नूरिम वाहिद, हम और अली एक ही नूर के दो हिस्से हैं, कि नूर की जगह अगर नूर ही रहेगा तो पता ही नहीं चलेगा जब तक चादर उलट के बैठ ना जाए कि ये मोहम्मद है या ये अली है। एक सलावात भेज मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो अर्ज करना है कि शेब अभी तालिब में इतनी परेशानी, इसमें जनाब फातिमा जहरा भी हैं और वहाँ से निकलते वक्त भी उनकी जो उम्र अगर आप कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि यहाँ आने पर जब आपकी शादी हुई मदीने तो 9 साल की थी, तो 6-7 साल की रही होंगी। जो तकलीफ हजरत अली ने उठाई है वो जनाब फातिमा ने भी उठाई है वहाँ, जो तकलीफ। और फिर मैं कहता हूँ हिम्मत और शजात में भी, आज तो नहीं बात करूँगा, हिम्मत और शजात में भी उनका मुकाबला नहीं है। जी देखिए, शब हिजरत किसी को मालूम हो ना मालूम हो, जनाब फातिमा को और उनके घर वालों को तो मालूम ही है कि रसूलुल्लाह चले गए। अगर ज़रा सी खल्फिशार वाली पोजीशन हो जाए, घबराहट हो जाए, तो सबको मालूम हो जाए चले गए। यानी जितनी बेटी कितनी मोहब्बत करती है कि उम्मो अबीहा कहला रही, फातिमा तो उम्मो अबीहा, फातिमा अपने बाप की माँ है, मगर इत्मीनान कल्ब ऐसा है, बाप चला गया है, अली इब्ने अबी तालिब बिस्तर पर लेटे हुए हैं, मगर इत्मीनान जनाब फातिमा जहरा ने मुशरिकीन को पता नहीं लगने दिया कि रसूलुल्लाह चले गए। ये उनकी हिम्मत और अजमत थी, तभी तो मदीने में खड़ी हो गई, पूरी हुकूमत हिल के रह गई। तो इसलिए अर्ज करना है कि अजमत जनाब फातिमा जहरा को आप देखें, तो रसूलुल्लाह ने बेवजह उन्हें नहीं कहा था, उनकी खिदमत की बुनियाद पर कहा था कि ये अपने बाप की माँ है, उस वक्त मदद फरमाई। तो मैं आपसे अर्ज करूँ कि अब इसी से देखें, कभी कहा फातिमा तो शिजनतु मिन्नी, फातिमा मेरी जड़ है, जैसे एक प्लांट होता है, पेड़ होता है, उसकी जड़ होती है, वैसे ही ये फातिमा है। तो एक अगर इसको रूट मान लेते हैं, जड़ मानते हैं, और जड़ हमेशा ज़मीनी के अंदर रहती, दिखती नहीं है, लेकिन पेड़ की जो शादाबी होती है, उसका ग्रीन होना होता है, वो इसी वजह से होता है कि जड़ जो है वो मजबूत है, वो बिल्कुल अपना सही फंक्शन पूरा कर रही है। इस तरह से देखें, मैंने एक बात कही थी, अब मेरे बच्चे बैठे हुए इसलिए उनसे कहता चलूं, बहुत से लोग इस पर कभी कभी एतराज़ भी करने लगते हैं कि जब कहा कि लौला गल या अहमद, ए अहमद ए मोहम्मद मुस्तफ़ा, अल्लाह ने फरमाया लौला गलमा खलकतुल अफलाक, अगर आप ना होते तो हम यूनिवर्स ना बनाते। ठीक है, मैंने आपकी वजह से यूनिवर्स बनाया, कोई मकसद ही नहीं था कुछ। अच्छा, हम लोग तो 50 चीज़ें बनाते हैं, तो भाई कुछ कारोबार करना, धंधा करना, ये अल्लाह को तो कुछ ऐसा भी नहीं हो, तो बेनियाज है, समझ है, कुछ नहीं है ना, बस वो है, उसके अलावा कुछ नहीं। तो आपकी वजह से, और लौला अलीयुन, अगर अली ना होते लमा खलकतुक, तो तू आपको नहीं बनाते। और अगर फिर इरशाद फरमाया लौला फातिमा, तो और अगर फातिमा ना होती लमा खलकतुकुमा, तो मैं तुम दोनों ही को खलक ना करता। अब इसमें लगता ये है कि जनाब फातिमा जो हैं वो ऐसे कि ये दोनों तब खल्क हुए जब इससे, लेकिन इसमें कोई मुश्किल बात नहीं है। अव्वल तो ये कि वो सब के सब मोहम्मद हैं, इनमें कोई फ़र्क ही नहीं है, सब के सब एक ही नूर हैं, अल्लाह का जो मकसद है उसके पेश नज़र उसने बनाया। लेकिन एक बात याद रखिए, पैगम्बर की रिसालत आखिरी रसूल होने की वजह से, आखिरी रिसालत होने की वजह से उसको बरकरार रहना चाहिए। जनाब मूसा दुनिया से चले गए, हारून हुए, दीगर हुए, जनाब याकूब, जनाब यूसुफ, नहीं आखिर में हजरत ईसा आ गए, मगर रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मेरे बाद कोई नबी नहीं है, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, नबूवत अल्लाह ने ख़त्म कर दी, अब नहीं आएगी। तो इस नबूवत के पैगाम को, जो यूनिवर्सल पैगाम है और जो क़यामत तक के लिए पैगाम है, इसको बचाने के लिए एक ज़ात की ज़रूरत है या एक सिलसिले की ज़रूरत है, या आपके 12 इमामों का जो सिलसिला है यही है। अगर वो ना हो तो फिर नबूवत ख़त्म हो गई। तो अगर सिलसिला इमामत ना होता तो तुम्हें ना बनाते, क्योंकि हमारा कोई मकसद ही नहीं, तुम्हें नबूवत तुम पर ख़त्म हुई, मामला ख़त्म हो गया। और क्योंकि देखिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में, शायद सूरह हदीद ही में है ये बात, कि हमने
भेजा रसूलों को, लक़द अरसलना रुसुलना बिलबैनात वअंज़लना माहुमुल किताब, हमने रसूलों को भेजा किताब कानून के साथ और मोजिज़ों के साथ भेजा, लियक़ूमन नासु बिलक़िस्त, ताकि इंसानों के बीच में ह्यूमन सोसाइटी में अदल कायम हो जाए, जस्टिस कायम हो जाए, इक्वालिटी कायम हो जाए। तो हुई, अभी कायम नहीं हुई, वो किसी कायम के वजूद के ऊपर रुकी हुई है कि कोई आ जाए और इस मकसद को पूरा कर दे, वरना अल्लाह का जो मकसद कुरान में है वो अभी तक पूरा ही नहीं हुआ। वो मकसद परवरदिगार आलम चाहता है, मैं अक्सर कहता हूँ ये बात, देखिए अल्लाह मोजज़े से ठीक नहीं करेगा किसी निज़ाम को, ये हम और आप सब लोग समझ लें, हम ही लोगों को ठीक करना है। ये बड़ी अच्छी बात है, दुआ की जाती है और आपके हर नमाज के बाद के इमाम का ज़ुहूर हो और ज़ियारत से पहले, लेकिन इमाम का ज़ुहूर हमारे आमाल पर भी रुका हुआ है। जब इमाम ज़ुहूर करेंगे तो दुनिया को मोजज़े से ठीक करेंगे, मिरकल से, तो ये कर रहा होता तो इतनी देर की ज़रूरत ही नहीं थी। अरे हज़रत अली के ज़माने में हो सकता था, या जब इमाम आखिरी इमाम आए बस मोजज़ा होने लगता, चमत्कारों से दुनिया बन जाती सब, ये नहीं होगा। आप उनके नासिर हैं, आप उनके सिपाही हैं, आप ही उनके कारकुन हैं, आप ही में से जो डॉक्टर होंगे वो इमाम का साथ देंगे, इंजीनियर होंगे वो इमाम का साथ देंगे, बल्कि आप पढ़ते रहते हैं दुआ अहद में पढ़ा जाता है। रजत का हमारा पूरा अकीदा है, रजत कहते हैं वापसी को, टू रिटर्न। हर मोमिन वापस नहीं होगा, हर मोमिना वापस नहीं होगी ज़ुहूर इमाम, लेकिन जिसने इमाम की नुसरत के लिए पूरी ताकत लगाई और जिसका जज्बा है, वो कब्र से उठा के लाया जाएगा। चलो तुम्हारा इमाम आ गया, अब चलो नुसरत करो। तुम एक अच्छे डॉक्टर थे, कारोबारी नहीं थे, खाली धंधा नहीं करते थे, तुम इमाम की नुसरत के लिए तुमने पढ़ा था, चलो जो कुछ किया था अब आओ, अब अपने इमाम की नुसरत करो। तुम इंजीनियर की हैसियत से आओ, अपने इमाम की नुसरत करो। तुम यानी तमाम लोग हैं यही मददगार होंगे, तो कायम ही ना होता निज़ाम अगर इमाम ना हो, और इमामत ना हो तो फिर नबूवत जो कुछ करके गए कह के गई है वो सब रखी रह जाए बात, बिला वजह नहीं किया था। अच्छा अब मैं कह रहा हूँ, फिर ये बताया इस इमामत को इस्टेब्लिश किसने किया रसूलुल्लाह के बाद, रसूल ने ऐलान कर दिया, इस्टेब्लिश जनाब फातिमा ज़हरा की ज़ात से हुई, क्योंकि आपने सिवाय हज़रत अली के किसी को इमाम नहीं माना, और अगर आपने किसी को इमाम नहीं माना तो सारी दुनिया चाहे इमाम माने वो इमाम बन नहीं पाएगा, उस वही इमाम बनेगा जिसको फातिमा ज़हरा अपना इमाम करार दें। ये बात आपके जहन में महफूज रहे, इसीलिए कहा कि लौला का आप ना अफलाक को ना बनाते, अगर आप ना होते, अली ना होते तो आपके खुद नकल करते, और अगर फातिमा ना होती तो दोनों का, मेरे बच्चे बैठे इसलिए एक मिसाल बिल्कुल सही नहीं होती लेकिन समझने के लिए होती है। आज दुनिया में कम्युनिकेशन में बड़ा इंकलाब आया है, माशाल्लाह सभी लोगों के पास मोबाइल्स होते हैं और एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं। अगर हमारे बुज़ुर्गों को जो कब्रों में लेटे हुए हैं 50 साल पहले मर गए, उनको लाया जाए तो शायद पागल हो जाएंगे, हो क्या रहा है, क्या जा रहा है, और अगर 200 साल वाले आ जाएँ तो और मुसीबत है, उनकी कुछ समझ में ना आए। तो अगर कम्युनिकेशन का सिस्टम चलाने वाले कहें, मिसाल बराबर से नहीं, देखिए जब कहा जाता है अली ने शेर की तरह हमला किया, तो ये नहीं है कि हाथ दो चारों हाथ पैर से चलने लगे, दौड़ने लगे। शेर कैसे हमला करता है, कभी यूं नोचता है, कभी दांत से काटता है। शेर से मुकाबला हम बहादुरी की वजह से कर रहे हैं, उसकी शजाअत की वजह से मुकाबला करते हैं, ठीक है। सखावत अहले बैत ऐसी थी जैसे दरिया बह रहा हो, कोई दरिया बहता हुआ थोड़ी होता है, मिसाल में समझाने में मेटाफर और सिमिले दोनों का मिजाज यही होता है कि वो चांद की तरह से खूबसूरत है, वो चांद चल के देख लीजिए उसमें कितने गड्ढे हैं, कहाँ गड्ढे हैं, हमें अच्छा लगता है, तो ये उसका किरदार ऐसा है जैसे गुलाब की खुशबू, तो क्या कोई वो कहीं पेड़ से निकला हुआ है। तो सिमिले या मेटाफर को समझने के लिए जहन में रहे कि हमारे पास ये बात होती है कि हम मिसाल से समझते हैं। तो जो कम्युनिकेशन का सिस्टम बनाने वाले लोग थे, अगर वो ये कहें कि मान लें वो कहें कि मोबाइल बनने के बाद वो कहते हैं अगर चार्जर ना होता तो हम मोबाइल ना बनाते, मन किस वक्त से होता, मोबाइल है एक मरतबा वो चलेगा ही नहीं, तो
मोबाइल बहुत अहम है लेकिन चार्जर की ज़रूरत है मोबाइल में, और अगर वो इलेक्ट्रिक करंट ना हो जिससे चार्जर मोबाइल को चार्ज करता है तो ना फिर मोबाइल की ज़रूरत बाकी बचेगी और ना चार्जर की ज़रूरत बाकी बचेगी। तो अगर कम्युनिकेशन के सिस्टम बनाने वाले कहें कि अगर मोबाइल अगर चार्जर ना होता तो अगर कम्युनिकेशन हमको ना करना होता एक दूसरे से तो हम मोबाइल ना बनाते, कोई मकसद ही नहीं था। इधर का आदमी उधर हज़ारों मील दूर पर बैठ के कम्युनिकेट कर रहा है मोबाइल से, इसलिए बनाया। और मोबाइल को का कोई मकसद ना रह जाता अगर चार्जर ना होता, और चार्जर का कोई मकसद ना रह जाता अगर वो चार्ज होने वाला इलेक्ट्रिक करंट ना रह जाता। अब इसमें कौन ज़्यादा अहम है और किसकी ज़्यादा अहमियत है, और ये समझने के लिए सब एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं, सब एक दूसरे के जो हिंदी में हम लोग कहते हैं पूरक हैं, लाजिम व मलजूम हैं, एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होते हैं। इसीलिए ये आपसे कहता चलूँ कि याद रखिए अज़मत जनाब फ़ातिमा ज़हरा एक खातून सिलसिले में है, यानी 14 मासूमों में से अकेली जनाब फ़ातिमा हैं जिनका सन कुल 18 साल, ठीक। और 18 साल में अच्छा ये भी दिमाग में ना हो कि उनको औरतों के लिए रहनुमा बनाया गया, नहीं, वो औरतों के लिए भी रहनुमा हैं और मर्दों के लिए भी रहनुमा हैं। जैसे इमाम जो होता है नबी मर्दों के लिए भी रहनुमा होता है, औरतों के लिए भी रहनुमा होता। मसला क्या है कि बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो करके नहीं दिखाई जा सकती। रसूलुल्लाह क्या करें, ये बताना चाहते हैं कि एक शरीफ ईमानदार नेक और पाकबाज बीवी कैसे होती है, कैसे रसूलुल्लाह दिखा दे। वो किसी की बीवी नहीं है, कोई ऐसी बीवी आए, कोई ऐसी खातून आए जो अपने शौहर के साथ उस तरह निभा के दिखाए जैसे हज़रत अली के साथ जनाब फ़ातिमा ने निभा किया। अब औरत के सामने ये आइडियल होगा, ये बहस नहीं है, जो बात जनाब फ़ातिमा कहेंगी और हुक्म देंगी वो हमारे लिए वैसा ही काबिल अमल होगा जैसे अमीरुल मोमिनीन का मासूमा है। मगर एक माँ कैसी होती है ये रसूलुल्लाह कैसे बताएं, बाप कैसा होता है ये तो बता सकते हैं, माँ कैसी होती है, बीवी कैसी होती है, बेटी कैसी होती है, इसके लिए एक स्पेशली एक औरत का किरदार क्या होना चाहिए आपके ज़हन आली में है और अक्सर पढ़ा जाता है, ऐसी नहीं कोई नई चीज़ नहीं है, मैं सिर्फ दलील में लाना चाहता हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा है मस्जिद में एक दिन पूछा कि कौन है, ये बताओ औरत के लिए सबसे अच्छी बात क्या है, सुनी हुई बात है यार, पूरा मजमा जवाब नहीं दे पाया। यहाँ तक कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने भी घर में आके जनाब फ़ातिमा से पूछा कि भाई तुम्हारे बाबा ने आज ये सवाल किया है कि औरत के लिए सबसे अच्छी बात क्या है, आपने इरशाद फरमाया, आज उनके खुतबे में बात आई भी थी, कहा औरत के लिए सबसे अच्छी बात यह है कि वो गैर मर्द को न देखे और गैर मर्द उसको न देखे। रसूलुल्लाह को बताया गया, आपने फरमाया यह बेहतरीन जवाब मेरी बेटी ही दे सकती है, मासूमा है। यानी जितनी देखिए जितनी भी सेक्सुअल अब्यूज़ होती हैं, इस तरह के जिनसी खराबियां पैदा होती हैं आँख ही से शुरू होती हैं, देखने वाली बात ना देखे, ना बुरी बात ख्याल में आए, ना नज़र में आए, तब ख़त्म हो जाए। तो कहना यह है कि आपके इल्म अच्छा बात आ गई है, ये भी आप बच्चों के लिए है, आपके लिए क्या है, जनाब ज़ैनब के लिए भी ये बात आई है, आलिमा गैर मुअल्लिमा, आलिमा का मतलब होता है स्कॉलर, जो ज्ञानी है वो आलिम या आलिमा कहलाएगा, आलिम मर्द है, आलिमा औरत। गैर मुअल्लिमा यानी जिसको किसी ने पढ़ाया लिखाया नहीं। अब पढ़ाया लिखाया नहीं के मानी भी आपके जहन में महफूज रहने चाहिए, हमारे यहाँ ये टेक्निकलिटी है जहन में रहे कि मासूम को मासूम पढ़ाता है, गैर मासूम नहीं, या तालीम अल्लाह की तरफ से होगी या मासूम पढ़ाएगा, जैसे रसूलुल्लाह ने अभी मैं बताऊंगा आपके सामने, वरना बड़ी ख़राबी पैदा होती है। हमारे बहुत बुज़ुर्ग थे मौलाना फिरोज हैदर साहब क़िबला, आपने बहुत मजलिसें सुनी होंगी बुज़ुर्गों ने उनकी, तो हमसे एक मरतबा कहने लगे कि मैं किसी मैं अरबी पढ़ रहा था उस ज़माने में घर नहीं शौक में ये थे, तो मैंने कहा उनसे कहने लगे तो किसी शिया मौलवी से ना पढ़ना,
तो हमने कहा क्या आता नहीं? कहीं आता है, तुम जितनी तरक्की करोगे कहीं पहुंचोगे। मैंने पढ़ाया था इसको, ये साहब जो बहुत उम्दा तकरीर करते हैं भाई अरबी में काफ़ी इनको कमांड हो गया है, शुरू में मुझसे पढ़ा है। जैसे मैं खुद कहता हूँ, मेरी मतलब ये कि कोई बहुत से लड़के, अब मैं तो मुझे 48 साल हो गए पढ़ाते हुए लॉ, तो बहुत से लोग हाईकोर्ट के जज हुए हमारे शागिर्दों में, यहाँ से इस हाईकोर्ट में। तो मिजाज क्या होता है, यानी कोई इसमें बोस्टिंग ही खाली नहीं होती है। अरे वो मालूम, हाँ हाँ, मेरे यहाँ LLB में क्लास में थे, थर्ड ईयर में मैंने पढ़ाया था। अगर मासूम यहाँ किसी से पढ़ ले तो सारी यहाँ नबी तो हो गए, लेकिन बचपन में मैंने उनको तालीम दी थी। ये उम्मी बिला वजह नहीं होता, रसूल उम्मी थे तो अब पूरा लगा पढ़े लिखे नहीं थे। देखिए कुरान मजीद ने कहा रसूल के लिए, अल्लमा का मालम तकुन तालम, हमने आपको सिखा दिया जो कुछ नहीं मालूम था आपको, सब पढ़ा दिया। यानी पढ़ाया, अब रसूल को कौन पढ़ाए, उनसे बेहतर आदमी पढ़ाए या उनसे बेहतर ज़ात पढ़ाए, तो अल्लाह ने पढ़ाया। रसूलुल्लाह ने खुद कहा, अना मदीनतुल इल्म वालीयुन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ, सिटी ऑफ नॉलेज हूँ। अब सिटी ऑफ नॉलेज को पढ़ी लिखी नहीं। अच्छा मैं आपको बताऊँ, मेरे डीन, अब तो बाद में तो हमको भी ड्यूटी पूरी करनी पड़ी, और ये मान लें हम आपसे कहते हैं हमारे डीन फैकल्टी ऑफ लॉ जो हैं ला नहीं जानते। हमें क्या यार, वो आदमी है जो डीन बना हुआ है, हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट है, उनको लिखना भी नहीं आता, वो पढ़ना भी नहीं जानते। तो ताज्जुब होगा कि ऐसा भी ना लिखे ना पढ़े, वह यूनिवर्सिटी के डीन है या हेड है। तो वो कह रहा है कि मैं शहर इल्म हूँ, इल्म का शहर हूँ, हम कह रहे हैं उम्मी है। उम्मुल कुरा सिटी कहलाती थी, यानी जहाँ से तहजीबें निकलती हैं, कल्चर्स, इसकी वजह से उम्मी। जैसे आप लोग भावनगरी हैं, भावनगर है, भावनगर के रहने वाले भावनगरी होंगे, ये नहीं कि हर वक्त भावताव ही करते रहते हैं तो भावनगरी, वैसे ही वहाँ। तो अल्लामा का मालम तकुन तालम, अमीरुल मोमिनीन ने गवाही दी, हज़रत अली का भी कोई उस्ताद नहीं है रसूल के अलावा, रसूल के लिए खुद कहा उन्होंने। आखिरी वक्त में पैगंबर ने जब सीने से लगाया और वसीयत की, तो हज़रत अली ने फरमाया, मुझे 1000 इल्म के बाप सिखाए, 1000 चैप्टर्स, इतनी देर में सीने से लगाने, चंद मिनट। अब उनका कमाल शागिर्द का ये था कि मैंने हर चैप्टर से, हर बाप से 1000 नए बाप पैदा कर दिए। ये कमाल, तो इसका मतलब है मासूम पढ़ता है, गैर मासूम से नहीं पढ़ता। शहजादी भी आलिमा गैर मुअल्लिमा हैं, तो तालीम अगर हासिल करेंगी तो रसूलुल्लाह से। जनाब ज़ैनब आलिमा गैर मुअल्लिमा हैं, यानी किसी गैर मासूम ने नहीं पढ़ाया आपको, माँ से सीखा हो, नाना से सीखा हो, अमीरुल मोमिनीन से सीखा हो, बस ये है आलिमा गैर। ये नहीं है वो इम्बाइब करते हैं, सीखते हैं। अब देखिए जो बात आ रही है तो मैं कहूँ, और रसूल पढ़ाते भी थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए घर में और इरशाद फरमाया शहजादी से कि सोने तब तक न सोया करो जब तक ये चार काम न कर लो। तो शहजादी ने पूछा कि बताइए बाबा, कहा कुरान ख़त्म करो। अरे भाई कितनी भी तेज़ आप कुरान पढ़ते हो, हमको तो 20-25 मिनट एक पारे में लग जाते हैं। तो अगर ठीक है अरब पढ़ेगा तो मान लीजिए 6 मिनट में पढ़ लेगा, तो 180 मिनट तो कुरान ही पढ़े पहले, 180 के 3 घंटे बैठ के शहजादी इतनी मेहनत के बाद कुरान पढ़े। तमाम अम्बिया को, तमाम नबी जो गुजरे हैं उनको अपना शफी बनाओ, सिफारिशी बनाओ, मोमिनीन को, मोमिनात को अपने से राजी करो, और हज तमत्तो, जो हज जैसे आप करते हैं जो हज तमत्तो कहलाता है, और उम्रे का सवाब हासिल कर लो तब सो। यहाँ दिमाग बाहर हो जाए कि भैया ये क्या है, कैसे होगा। ख़त्म कुरान, अम्बिया को राज़ी करना है, अम्बिया को शफी बनाना है, सिफारिशी बनाना है, और इनको हमको करना है कि मोमिनीन व मोमिनात सब राज़ी हो जाए हमसे, और हज तमत्तो और उम्रे का सवाब हासिल हो जाए। शहजादी ने कहा कि बाबा कैसे करें, आप बताइए। सीखा है,
عالم غیر معلم ہے مگر رسول سے سیکھا ہے, کوئی صاحب کھڑے نہ ہو جائیں کہ میں پڑھاتا تھا, یا کوئی ام المومنین آ جائیں کہ میں بزرگ تھی اور میں سکھایا کرتی تھی. وہ خیر وہ تو موقع ہی نہیں ملا, جیسے ہی رسول اللہ مدینہ آئے, یعنی ام المومنات کا جو سلسلہ ہے مدینہ ہی میں شروع ہوا ہے, یہ بات آپ کے ذہن میں رہے. تو یہ تو ام المومنین جو کوئی یہ نہیں کہ میں نے سکھایا, نہیں رسول اللہ نے سکھایا. رسول اللہ نے فرمایا, وہ نسخہ ہم لوگوں کے لیے بھی یہ بہت آسان, کہ سونے سے پہلے تین مرتبہ قل ہو اللہ پڑھ لیا کرو. اب ہم بھی جانتے ہیں یہ تو اب اتنا مشہور ہو گیا ہے کہ تین مرتبہ قل ہو اللہ پڑھنے کا ثواب ختم قرآن کا ثواب ہوتا ہے, تو تین مرتبہ قل ہو اللہ پڑھ لیا کرو سونے سے پہلے. اور پھر کیا کرو؟ پھر ارشاد فرمایا کہ درود پڑھا کرو میرے اوپر اور تمام انبیاء پر. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اچھا کچھ مشکل نہیں, تمام انبیاء بدو اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد والا کر کے آپ لگا دیے. نماز جنازہ میں بھی آخر پڑھا ہی جاتا ہے وارحم محمد و آل محمد وسلم علی محمد بارک اللہ کفضل امام, وہ تو درود ابراہیمی ہے. والا جمیل انبیاء والمرسلین, تو اگر آپ اللہم صلی علی محمد و آل محمد والا جمیل انبیاء والمرسلین بھی کہہ دیتے تو آپ نے درود پڑھ دیا تمام انبیاء پر, وہ سب سفارشی ہوئے کہ ہماری سفارش کرنے والے. اچھا اور یہ بات ہی بتا دوں آپ سے, جس کی وجہ سے قدرت نے یہ سب خلق کیا ہو, اگر ہمارا معاملہ ہوتا بھائی تو ہم تو سچی بات کہتے ہیں, اتنی ہم کو گارنٹی مل جاتی تو ہم پھر سب چھوڑ دیتے, نہ نماز نہ روزہ, یہ سب یہ دماغ میں ہوتا کہ یار پوری سیٹ پکی ہے وہاں, اب کیا ہے پریشان ہونے کی کیا ضرورت. ان کی شان یہ ہے کہ ان کی وجہ سے جنت ہے, جنت کی گارنٹی ان کے پاس ہے اور پھر وہ ایسی عبادت کرنے والے. تو ہمیں تعلیم دینے کے لیے کہی جا رہی ہے بات. دوسری تیسری بات یہ ہے مومنین کیسے راضی ہوں, کہا ان کے لیے مغفرت کی دعا کرو. ارے ایک بار بھی کہہ دیجئے اللہم اغفر للمومنین والمومنات, اردو ہی میں کہہ دیجئے یا اللہ جتنے مومنین و مومنات ہیں سب کی مغفرت فرما. جیسے آپ کے یہاں نماز کے بعد ہوئی دعا ہوئی, ایسے سونے سے پہلے بستر پر لیٹ کر کے. ابھی وہ بتاؤں گا آپ کو, حج اور حج تمتو اور عمرے کا ثواب ارشاد فرمایا کہ بھئی اس سے بھی اب کیسے حاصل کیا جائے, وہ اور آسان. ایک مرتبہ تسبیحات اربع پڑھ دے, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. مشکل ہے تین مرتبہ قل ہو اللہ پڑھ دے, شہزادی سے کہا تم پڑھ دیا کرو. ایک بار درود پڑھ دو تمام انبیاء پر, ایک بار مومنین اور مومنات کی مغفرت کی دعا کرو کہ یا اللہ تمام مومنین ہو وہ راضی ہو جائیں گے. ارے بھائی کوئی ہماری مغفرت کی دعا کرے ہم راضی نہیں ہیں اس سے, وہ انجانے میں مجھے جانتا بھی نہیں ہے. بھائی جب آپ نے جتنی مرتبہ بھی اس مسجد میں اللہم اغفر للمومنین والمومنات کہا ہے مجھے آپ نہیں جانتے تھے, مگر وہ گئی ہے مجھ تک کہ بھائی یہ جو ایک صاحب الہ آباد میں رہتے ان کی بھی مغفرت کی دعا ہو رہی ہے, یہ جو مان لیں گجرات کے باہر رہتے ان کی بھی مغفرت کی دعا ہو رہی ہے, عراق والے کی بھی, ایران والے کی, تو ان کو راضی کرو. پھر ایک مرتبہ اللہ کی سبحان ہونے کا, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہہ دیا جائے تو حج تمتو کا ثواب اور عمرے کا ہو. لیکن اب ایک بات کی طرف اشارہ کرتا چلو, آج کے دور میں مشکل ہو گیا ہے, جب آدمی موبائل دیکھتے دیکھتے اتنا ڈل ہو جاتا ہے کہ اب کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا, اور پھر بھی سوچتا تھا سو اور دیکھ لیں ذرا, اس سے ہم امید کریں کہ ابھی تین مرتبہ قل ہو اللہ پڑھے گا, پھر رسول اللہ پر اور تمام انبیاء کے اوپر درود بھیجے گا, پھر وہ مومنین کی مغفرت, یہ سب تو دماغ سے ہے نا, پھر وہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہے گا, کتنا مشکل کام ہے. تو اس لیے اس کا مطلب ہے کہ بچوں کو خاص طور سے کہہ رہا ہوں, جوانوں کو, ہمیں اپنے کو ٹرین بھی کرنا ہوگا. ہماری زندگی میں تفریح, کام کاج, عبادت سب کا ایک خانہ ہے, جیسا کہ ہم صدیقہ طاہرہ جناب فاطمہ زہرا کے ہاں دیکھتے ہیں, وہ خالی نماز ہی نہیں پڑھتی ہیں, وہ محنت بھی کرتی ہیں, کھانا بھی تیار کرتی ہیں, کسی دن سے کرائے گا آپ دامن وقت میں گنجائش باقی نہیں بچی ہے. تو یہ کہنا ہے کہ یہ بات یاد رکھیے شہزادی کونین کے سلسلے میں,
कि उन्होंने इल्म हासिल किया और उसे इम्बाइब किया, अपने अंदर जज्ब कर लिया। एक चीज़ होती है कि ऊपर ऊपर होती है, हम बहुत बाखलाक हैं अंदर से नहीं है, ऊपर से सलाम दुआ झूठ, हमारे यहाँ तो अखलाक भी झूठ बोलने का नाम है। अखलाक या मॉरल्स क्या हैं कि आपने कहा कि भाई हम इलेक्शन में खड़े हुए, मैं वोट दीजिएगा, हम इंशाल्लाह ज़रूर और पक्का समझे हुए कि इसको तो नहीं देना है, तो झूठ बोलने का नाम अखलाक थोड़ी है। अखलाक के मानी तो है कि सच्चाई के साथ किसी बात को कहा जाए, ये अखलाक है, या ईमानदारी के साथ, तो ये नहीं है। उससे तो कह रहे हैं अस्सलामु अलैकुम, तुम पर सलाम हो, और दिली दिल में कह रहे हैं कमबख्त मरे किसी सूरत से, ये अखलाक नहीं हुआ। अखलाक तो वो हुआ जो आपके दिल में है, यही जबान पर आए। शहजादी कौनैन के लिए इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फरमाया अजमत पहचानिए। शहजादी कौनैन के लिए इरशाद फरमाया कि मेरी माँ पूरी रात नमाज के बाद, जब कभी उनको 9-10 बजे हमारे हिसाब से फुर्सत मिली होगी और रात भर नमाजें पढ़ी और दुआएं पढ़ी, या शब कद्र में आपने पढ़ी दुआ, तो पड़ोसियों के लिए दुआ करती रहीं, इनके लिए, उनके लिए, उनके लिए। आप भी कभी कभी किया कीजिए, नहीं नमाज इसे पढ़ पाते चलिए पढ़ें अच्छी बात है, नहीं पढ़ पाते अरे बिस्तर पर लेट के ही कह दीजिए, अपनी अम्मा का नाम लीजिए या अल्लाह इनको माफ़ कर दे, अब्बा का नाम लीजिए इनको माफ़ कर दे, चचा को माफ़ कर दे, पड़ोस वालों को माफ़ कर दे, मस्जिद में जो लोग मिलते हैं उनको माफ़ कर दे, मस्जिद में जो मिलते हैं मसलन उनका जो नाम है मोहम्मद अहमद, मोहम्मद अहमद को या अल्लाह माफ़ कर दे, उसकी बीवी को माफ़ कर दे, उसके बाप को माफ़ कर दे, उसकी अम्मा को माफ़ कर दे। अरे 150 के नाम तो आप इत्मीनान से बिस्तर पर ले ही सकते हैं माफ़ी के लिए, कि आपने इतने लोगों की माफ़ी तलब की है। और एक बात याद रखिए, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया ये सब तालीम देने के उनके तरीके थे, तालीम देने के तरीके थे, कहा उस जबान से दुआ करो जिससे तुमने कोई गुनाह नहीं किया। है किसी के पास? इतने लोग बैठे हुए, मेरे पास तो नहीं है। अरे पूरी जिंदगी गुजर गई कभी झूठ नहीं बोले मजबूरन भी, कभी किसी की गीबत नहीं की, कभी किसी से सख्त बात नहीं कही, कैसे हो सकता है? हर आदमी गैर मासूम है, कभी कभी गलती हो जाती है। कहा उस जबान से दुआ करो, इमाम ने फरमाया जिससे तुमने कभी गुनाह नहीं किया है। तुमने सब चीख पड़े मौला कौन कहाँ से लाएं वो जबान, अब तो कर चुके जो कुछ करना था। कहा अपने मोमिन भाई या मोमिन बहन की जबान से दुआ करो, उससे कहो दुआ करे तुमने उसकी जबान से कोई गुनाह नहीं किया है, जो कुछ किया है अपनी जबान से किया है। तो अगर मोमिन भाई से कहोगे, यानी इसका फ़ायदा क्या है कि एक दूसरे से जॉइंटनेस भी रहे, इंटरडिपेंडेंस रहे, बेनियाजी नहीं है। आप बैठे हुए मैं आपसे कह रहा हूँ मेरे लिए दुआ करिए, इसका फ़ायदा ये है कि कम से कम मैं आपको अहम समझूँ कि मैं एक जमाती निज़ाम में हूँ, मैं बेनियाज नहीं हूँ, ये कुछ नहीं कर सकते हमारी मदद, तो कम से कम हमारे लिए दुआ कर सकते हैं। इमाम फरमाते हैं बीबी ने पूरी रात पड़ोसियों के लिए दुआ की। इमाम हसन ने फरमाया अम्मा आपने अपने लिए तो कुछ कहा ही नहीं, घर के लिए कुछ कहा ही नहीं। शहजादी ने फरमाया अज्जार सुम्मद्दार, पहले पड़ोसी फिर घर, ये मेयार अजमत जनाब फातिमा ज़हरा का था। एक सलावात भेज दे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। तो जहन आली में रहे कि अज़मत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा हम सब के लिए, मर्दों के लिए, औरतों के लिए, सब के लिए, और अमल की दुनिया में भी यही बात है। परवरदिगार आलम आप लोगों को जज़ाए खैर अता फरमाए कि आप माशाल्लाह पूरे महीने तकरीबन मुख्तलिफ़ ज़ाकिरीन और उलमा से, जो मुझसे बेहतर ही हैं और पढ़ के जो गए हैं और जो आएँगे बाद में मुझसे बेहतर पढ़ेंगे इंशाल्लाह, उनसे सुनते रहे हैं, और कोई भी जिक्र हो कम से कम नाम ही लिया जाता है, कुछ ना समझ में आया जनाब फातिमा का नाम ही क्या कम है कि वो तो इसमें आज़म है, तो उसके अंदर आप सुनते रहते हैं बार बार और ये आता रहता है। अब देखिए वो दुआ ही है, वबा के ज़माने में जो पढ़ी जाती है लिखन तो नुफ़ी बहा हर्रिल वबाइल हातिमा अलमुस्तफ़ा वलमुर्तज़ा वबना हमा वलफ़ातिमा। वबा अभी कोविड आई थी, ये सब थी उसको संभालने के लिए। इसके अलावा एक दुरूद है जो पढ़ा जाता है, اللهم صل على فاطمة وأبيها وبالها وبنيها بعدد ما أحاط به علمك। اے اللہ فاطمہ پر، ان کے بابا پر، ان کے شوہر پر، ان کے بیٹوں پر،
दुरूद नाजिल फरमा कितना, जितना तेरे इल्म के अंदर अदद है, और अल्लाह के इल्म के अंदर कितना अदद है, इनफाइनाइट है। ये दुआ है, ये भी वबा से बचने की का बहुत मशहूर दुरूद है। वबा के ज़माने में कहा जाता था कि इसको पढ़ा जाए। खैर, अब ज़हन आली में रहे, ऐसी ज़ात के साथ क्या होना चाहिए था। वाकई हिंदुस्तान होता तो पूजा होती, ये मैं कहूँगा, ये बात काबिल तारीफ़ है। यहाँ तो भाई सही या गलत हम नहीं कहते, डॉक्टर ने इलाज कर दिया, लोग पैर पकड़ लेते हैं, आप हमारे लिए भगवान हैं, गलत है। यानी कोई भी, वो सिर्फ काम मदद कर रहा है, उसने अच्छा काम किया, मगर ये बंदा है, खुदा कोई और है, ज़ात कोई और है, मगर आप हमारे लिए ये हैं। उस्ताद की शान क्या होती है, उस्ताद का ये आलम होता है भाई, अच्छा हो या बुरा हो, पता नहीं कितने लोग मेरा पैर छूते हैं, बल्कि जूता छू लेते हैं आज भी, अदबन एहतरामन, उनके यहाँ ठीक है, वो कुछ मुझे खुदा नहीं समझते बिल्कुल, लेकिन छूते हैं जो उस्ताद है। जापान में मैंने पढ़ा है, एक पाकिस्तान के प्रोफेसर गए थे जापान, और जापान में उन्होंने कहा कि हम लोग निकल के खड़े हो गए एक जगह के ऊपर, थोड़ी देर में देखते थे कि पीछे से लड़के जो जा रहे स्टूडेंट्स, वो कूद रहे हैं फिर से उधर। अब कोई मेरे पीछे ही से कूदने लगे तो बार बार में, तो क्या जापानी प्रोफेसर से उन्होंने पूछा कि ये क्या कर रहे हैं, कहा धूप का रुख ऐसा है कि हम लोगों का साया पीछे पड़ रहा है, ये उस्ताद के साये पर पैर नहीं रखते, एहतराम के खिलाफ समझते हैं कि उसकी शर्टों पर भी पैर पड़ जाए। ये बताइए, दुनिया यानी गैर मासूम अफराद का इतना एहतराम करती है, और एक ऐसी मासूम ज़ात हो जिसका बाबा उसके घर पर आ कर के उसे सलाम करता रहा हो, जिसके आने पर खड़ा हो जाता हो, आप बताएं, खड़ा हो जाता है, पेशानी को बोसा देता है, बिठलाता है अपनी जगह पर, लोगों को ताकीद करता रहता है, ए सलमान फातिमा से मोहब्बत करना, ए सब से, सिर्फ इसलिए नहीं कि बेटी है, और वो दुनिया से रुखसत हो जाए, आप बताइए उनके घर का क्या एहतराम होना चाहिए था। एहतराम आप देखिए, कभी भी आप तलाश कर लीजिएगा, तफसीर की किताबें उठा के देख डालिएगा, ढूंढ लीजिएगा, कभी जिब्राइल पूछता नहीं है रसूलुल्लाह से कि वही लेके आऊं आपके लिए, वही आई है, वो ऑफिशियल ड्यूटी पर आता है, तो नमाज की हालत में भी वही पहुंचाता है। जब रसूलुल्लाह ने दो रकत नमाज के बाद मस्जिद कुबा में अपना रुख मोड़ दिया था, तो नमाजी में तो वही आ गई थी, नहीं रुका, मगर अगर किसाए यमानी में शहजादी मौजूद हो तो आए तकहीर भी सुनाने से पहले रसूलुल्लाह से इजाज़त मांगता, अंदर आ जाऊं ताकि मैं आपके सामने आए तकहीर पढ़ूं, और रसूल कहते हैं, आप हदीस किसा में पढ़ते रहते हैं कि हाँ मैंने तुम्हें इजाज़त दी, रसूल का आखिरी वक्त है, आखिरी वक्त में कोई आवाज़ देने वाला आवाज़ दे रहा है, सुना हुआ वाकया है आपका, आवाज़ दे रहा है, या रसूल के मैं आना चाहता हूँ, शहजादी कहती बाबा आराम कर रहे हैं, गश में आ गए थे रसूलुल्लाह, एक बार, दूसरी बार फिर उसने आवाज़ दी, तीसरी बार फिर उसने आवाज़ दी, तो ऐसी आवाज़ थी यानी जो जिसकी रोब से और जलालत से शहजादी की आंखों से आंसू गिर पड़े। रसूलुल्लाह चौंके, क्या हुआ, का कोई आदमी बार बार पुकार रहा है, मैं कह रहा हूँ आप आराम कर रहे हैं, आप गश के आलम है, कहा बीबी ये कोई आदमी नहीं है, ये अल्लाह की तरफ से मौत का फरिश्ता आया है, ये तुम्हारा एहतराम है जिसकी वजह से तुमसे इजाज़त मांग रहा है। आप बताइए कि जहाँ जिब्राइल जैसा फरिश्ता, इज़राइल जैसा फरिश्ता बग़ैर इजाज़त ना आता हो, उस दरवाजे पर आग और लकड़ी लाई जाए, इकट्ठा करके रख दी जाए, वो आग लगा दी जाए, दरवाज़ा, कहने वाले कह रहे हैं, कोई चीख के कह रहा, अरे इसमें तो बिन्त रसूल है, और बेअदबी करने वाले कह रहे हैं तो हुआ करें, अरे यानी कोई ये उसकी शान के खिलाफ, हम तो कहते हैं अगर एक मोमिना हो, मोमिना नहीं एक खातून हो, अपने घर में हो, तो शराफत ये कहती है कि उसका ख्याल और लिहाज किया जाए, ऐसी सूरत में कहा शहजादी आगे आ गई, आप सुनते रहते हैं, आग लगी हुई थी, अच्छा रसूल की शान भी होती है, जब कदम आगे बढ़ा देता तो पीछे नहीं हटाता, तो जुज़ मेरे सालत ने भी जब कदम आगे बढ़ा दिया तो पीछे नहीं गई,
यहाँ तक के कहा जाता है उस जमाने के लकड़ी के दरवाजे होते होंगे, कोई बहुत आज की तरह के दरवाजे नहीं थे। दरवाजा जो था, बहुत से लोग तो ये कहते हैं कि गिर पड़ी और दरवाजा ऊपर गिरा और लोग दरवाजे से चढ़ते हुए चले गए। बहुत से कहते हैं कि दर और दीवार के, दरवाजे और दीवार के बीच में आ गई और अब बेहोश हो गई। जो बच्चा आपके शिकम में था मोहसिन, वो शहीद हो गया। बच्चा शहीद हो गया, आप गश के आलम में थी, लोग आए। तो आप अंदाजा कीजिए, क्या ऐसा भी हो सकता है जुल्म करने वाले के कोड़ा मारने वाले ने उस हाथ पर कोड़ा मार दिया कि पूरी जिंदगी आप उस हाथ से तस्बीह नहीं कर सके। हबत का क्या आलम था जब गश से चौंकी और एक मरतबा जनाब फिजदा ने से पूछा अबुल हसन कहाँ है, ये इमामत को बचाने वाली खातून है। गश से चौंकने के बाद इसका लिहाज भी नहीं किया कि बच्चा बतन में शहीद हो गया है। कहाँ गए, कहा अबुल हसन के गले में रस्सी बंधी थी और उन्हें खींचते हुए मस्जिद नबवी में ले गए। फिजदा का मेरी चादर लाओ और अपनी चादर ओढ़ी और उसके बाद फिजदा ने आवाज दी मिन्ते रसूल आ रही है। और पहुंचने के बाद फरमाया अच्छा दोगो अबुल हसन को छोड़ दो वरना मैं अपने बाल परेशान कर दूंगी, मैं अपने बाल खोल दूंगी। भाई ये कहना था कि लोग कहते मस्जिद नबवी की दीवारें हिलने लगी, इनकलाब आने लगा, लोग डर गए, कहा अबुल हसन को आजाद कर दो। मैं कहता हूँ बीबी अबुल हसन के गले में रसद आप नहीं बर्दाश्त कर पाई, मगर करबला में देखिए सानिये ज़हरा को देखना है कि वारिस अली इब्ने अबी तालिब के हाथों में हथकड़ियां हैं, पैरों में बेड़ियां हैं, गले में तोके खारदार है और वो आवाज दे रहा है फादो दलील अलवीद नश्तकान ननी जंजुल बाबान हो नसीरू। अरे मुझे शाम में इस तरह से खींचा गया जैसे मैं वो जंजबार का गुलाम हूँ जिसका कोई मालिक नहीं है। सलाम अल्लज़ी रुज़लमू अय्यम अल्कलबी अल्कलबून इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। इलाही बेअक्ति ज़हरा व बीहा व बालिहा व बनीहा या अल्लाह हमारी रज़ाए मुख्तसर को कबूल फरमा। परवरदिगारा इन इस शिरकत को, इन आसमों को, इस जिक्र के सुनने को परवरदिगारे आलम जनाब फातिमे ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और उनके बाबा और तमाम अहले बैत की खिदमत में बतौर ताज़ियत और हमारे इमाम ज़माना की खिदमत में बतौर ताज़ियत पहुँचा दे। जो बीमार हैं उन्हें शिफाए कामिला व आजिला मिले, जो बेरोज़गार हैं उन्हें रोज़गार मिले, जो रोज़ा साहिबान रोज़गार हैं उनके रिज़्क़े हलाल में बरकत अता फरमा। परवरदिगारा जहाँ जहाँ मोमिनीन व मोमिनात वज़ादारान इमाम हैं उनकी जान व माल व इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत फरमा दे। हमारे इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा और हमें उनके आवान व असहाब व अंसार में खलाल।